हेलो एवरीवन एंड वेलकम टू ITLS एकेडमी एम्पावर द यूथ। टुडे इन दिस लेक्चर वी आर गोइंग टू स्टडी अबाउट वैलिडेशन इन फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्रीज। सो दिस वैलिडेशन इज़ अ ब्रॉड टॉपिक ऑफ फार्मा इंडस्ट्री इंटरव्यू ट्रेनिंग। सो दिस इज़ वेरी मच इम्पॉर्टेंट फॉर स्टूडेंट्स हु ऑल आर प्रिपेयरिंग फॉर इंटरव्यूज इन फार्मा इंडस्ट्रीज and students who are undergraduate or students of postgraduate. In this topic they will get a brief knowledge of what is validation and why validation is important in pharmaceutical industry. So let's get started with the topic. So before starting with the definition, let me give you a brief introduction कि what is a validation, validation क्या होता है। तो validation एक ऐसा process होता है जो कि documented evidence होता है। documented evidence का मतलब होता है कि वो provide करता है एक assurance कि जो भी desired you know result है या desired drug है is very much safe and it is very much you know safe भी है और जो भी आपके मतलब कि GMPs हैं GLPs हैं guidelines हैं उसके through ये product manufacture किया गया है। so what is validation? तो validation एक ऐसा process है that is a documented evidence which provides a high degree of assurance to a desired result with a predetermined compliance. So I am writing the definition, you can note it down somewhere कि what is validation. ये question mostly पूछा जाता है कि validation क्या होता है। तो validation is a process, I am writing validation is the documented evidence मतलब एक ऐसा सबूत या ऐसा evidence which provides you can note it down somewhere, I am removing my hand, which provides a high degree of assurance. Evidence क्या है? एक ऐसा documented process है जो provide करता है क्या high degree of assurance, right? So you can note it down somewhere. Now let's see the definition. So what definition says about insurance evidence, sorry. There should be written procedure for production and process control design and to assure that the drug product has a strength, quality and purity they purport or are represented to possess. तो मतलब क्या है evidence? Evidence एक ऐसा procedure है जो कि एक एविडेंस के थ्रू या आप कह सकते हैं एक डॉक्यूमेंटेड एविडेंस के थ्रू प्रोडक्शन में और प्रोसेस कंट्रोल में ज़रूरी है या लिखा जाता है और ये एश्योर करता है तीन चीज़ें, फर्स्ट स्ट्रेंथ, सेकंड क्वालिटी एंड थर्ड इज प्योरिटी। मतलब कोई भी ड्रग में हम लोग तीन चीज़ें देखते हैं, द फर्स्ट इज स्ट्रेंथ, प्योरिटी, ठीक है। हम लोगों ने क्या देखा, स्ट्रेंथ देखी, प्योरिटी देखा और थर्ड इज प्रोसेस देखा। ये सारी चीज़ें हम किस में देखते हैं, ड्रग में। तो अब वो ड्रग कितनी, उसकी कितनी इफ़ेक्टिवनेस है, कितनी उसमें प्योरिटी है और क्या उसमें प्रोसेसेस यूज़ हुए हैं, तो इन तीनों चीज़ों का एक डॉक्यूमेंटेड एविडेंस को हम लोग क्या कहते हैं, वैलिडेशन कहते हैं। नाउ कम्स The FDA has issued a guideline on general principle of
process validation, which defines process validation as establishing documented evidence which provide high degree of assurance that a specific process will consistently produce a product meeting its predetermined specification and quality attributes, right? So the EU rules also define the term qualification, which arises many times with validation, worked as action of proving that the equipment worked correctly and actually leads to expected results. The word validation is sometimes widened to incorporate the concept of qualification. तो जैसे qualification है, ठीक है, एक जो term है qualification, इसको sometimes बिल्कुल alternative use करते हैं with validation, ठीक है। तो validation क्या है, एक action है, वो prove करता है कि जो equipment जो उसमें वर्क कर रहे हैं, या मतलब कि जो भी उसमें प्रोसेसेस हो रहे हैं उस पर्टिकुलर ड्रग को बनाने के लिए, वो एक आपकी जो एक्सपेक्टेड रिजल्ट है उसको मीट कर रहे हैं, एंड दैट प्रोडक्ट इज़ वेरी मच सेफ फॉर ह्यूमन कंजप्शन। नाउ मूविंग टू द नेक्स्ट स्लाइड। नाउ कम्स व्हाट आर द टाइप्स ऑफ वैलिडेशन। वैलिडेशन के कितने टाइप्स होते हैं। द फर्स्ट वन इज़ एनालिटिकल मेथड वैलिडेशन, सेकेंड इज इक्विपमेंट वैलिडेशन, थर्ड इज प्रोसेस वैलिडेशन, एंड फोर्थ इज क्लीनिंग वैलिडेशन। सो वैलिडेशन को हम लोगों ने फोर पार्ट्स में डिवाइड किया है। अब नाउ लेट्स सी कि ये वैलिडेशंस के जो पार्ट्स हैं वो क्या हैं। सो इफ आई टॉक अबाउट द एनालिटिकल मेथड वैलिडेशन, तो इसका पर्पस क्या है। इसका पर्पस सिर्फ एक है कि ये वेरीफाई करता है कि जो भी प्रोसीजर इस पर्टिकुलर ड्रग को बनाने के लिए, मैन्युफैक्चरिंग के लिए यूज़ हो रहा है या किया जाएगा, वो वेरीफाइड है या नहीं है, वो FDA अप्रूव्ड है कि नहीं है, वो प्रोसीजर हमारी GMP गाइडलाइंस फॉलो कर रहा है या नहीं कर रहा है। तो एनालिटिकल मेथड में हम लोग चेक करते हैं और वेरीफाई करते हैं कि जो भी पर्पस है, सॉरी, जो भी ये प्रोसेस है, दे आर फॉलोइंग दी GMP गाइडलाइंस और नो, राइट। अब आते जो एनालिटिकल वैलिडेशन है, इसको हम लोग फर्दर भी मतलब कि डिवाइड कह सकते हो, या आप कह सकते हो कि डिफरेंट पैरामीटर्स पे वर्क करता है। अगर मैं इसके पैरामीटर्स की बात करूं, किसकी, एनालिटिकल्स की, तो ये क्या क्या चेक करता है। सबसे पहले ये एक्यूरेसी चेक करता है। क्या चेक करता है, एक्यूरेसी चेक करता है। सेकंड, ये हमारा प्रेसिशन चेक करता है। थर्ड, ये हमारा रिपीटेबिलिटी जो होता है वो चेक करता है, राइट। देन ये हमारा रेंज चेक करता है या वेरीफाई करता है। तो ये इन पैरामीटर्स पे वर्क करता है। देन कम्स द प्रोसेस वैलिडेशन। अब प्रोसेस वैलिडेशन क्या है, दिस टाइप ऑफ वैलिडेशन डिमॉन्स्ट्रेट्स डॉक्यूमेंटेड प्रूफ्स विच कैरीज अ हाई डिग्री of surety that process will consistently produce a product which meets all the predetermined quality characteristics and specification. The process validation also assure repeatability of the process and the decreased risk of manufacturing problems which lead to an increase in the output of predetermined quality. So जैसे कि एनालिटिकल मेथड वो चेक करता है कि ये जो प्रोसीजर होने वाला है या जो प्रोसेस होने वाला है, इसको वेरीफाई करता है। देन प्रोसेस वैलिडेशन वो चेक करता है कि जो भी इसमें प्रोसेस लगेगा या प्रोसेस होगा, उसकी कैरेक्टरिस्टिक्स, उसके स्पेसिफिकेशन और प्रोसेस कित जो कैरीड आउट होगा उसमें क्या हो, बहुत ही ज़्यादा मिनिमम रिस्क होना चाहिए,
मिनिमम रिस्क होना चाहिए किसकी, ऑफ मैन्युफैक्चरिंग प्रॉब्लम की। सो ये सारी चेक इसमें करता है प्रोसेस वैलिडेशन में, कि जो भी आपका प्रोडक्ट है, जो भी प्रोडक्ट है उसके मैन्युफैक्चरिंग में, उसके बनाने में जो प्रोसेस यूज़ हो रहा है, वेदर द प्रोसेस इज़ यू नो मीटिंग ऑल द GMP गाइडलाइंस और नॉट। फर्दर ये भी हमारे 4 पैरामीटर्स पे वर्क करता है। अगर मैं बात करूँ प्रोसेस वैलिडेशन की, तो प्रोसेस वैलिडेशन 4 चीज़ों पे वर्क करता है। द फर्स्ट वन इज़ प्रोस्पेक्टिव वैलिडेशन, सेकेंड इज़ कॉन्क्यूरेंट वैलिडेशन, थर्ड इज़ रेट्रो स्पेसिफिक, एंड फोर्थ इज़ रीवैलिडेशन। राइट, तो ये 3-4 पैरामीटर्स पे वर्क करता है कौन, प्रोसेस वैलिडेशन। नाउ कम्स द क्लीनिंग वैलिडेशन। क्लीनिंग वैलिडेशन क्या होता है? सो क्लीनिंग वैलिडेशन प्रोवाइड्स अ डॉक्यूमेंटेड सेट अप विद अ हाई डिग्री ऑफ श्योरिटी दैट पर्टिकुलर सिस्टम और इक्विपमेंट और अ पार्ट ऑफ इक्विपमेंट इज कंसिस्टेंसली क्लीन अप टू प्री डिटरमाइंड क्वालिटी एंड एक्सेप्टेबिलिटी लिमिट। Pharmaceutical products are contaminated by a variety of substances such as lubricant, airborne materials, prepared product residue and microbes. तो क्लीनिंग वैलिडेशन क्या चेक करता है कि जो भी इक्विपमेंट्स या जो भी यू नो चीज़ें, रॉ मटेरियल हो गया, इक्विपमेंट्स हो गया, जो इसमें यूज़ हो रहा है, दे मस्ट बी फ्री फ्रॉम एनी सोर्स ऑफ कंटामिनेशन। व्हेन आई एम सेइंग कि एनी सोर्स ऑफ कंटामिनेशन मींस कि जितनी भी फार्मास्यूटिकल प्रोडक्ट है, जब भी कोई दवाई बनती है तो उसमें दे हैव द मैक्सिमम चांसेस ऑफ एयरबॉर्न ऑन डिजीजेज। सेकेंड है एयरबॉर्न मटेरियल, सेकेंड है जो उसमें लुब्रिकेंट्स यूज़ हो रहा है वो, और जो उसमें रेसिड्यूज़ हैं, जो प्रिपेयर्ड प्रोडक्ट के रेसिड्यूज़ हैं, तो उसमें भी दे हैव अ यू नो कह सकते हो मैक्सिमम चांसेस ऑफ एनी सोर्स ऑफ कंटामिनेशन। तो व्हाट डज क्लीनिंग वैलिडेशन चेक, दे चेक कि वेदर द इक्विपमेंट्स और वेदर द other things that are used in a pharmaceutical industry product is free from any source of contamination or not। क्योंकि एक मेडिसिन है, अगर मेडिसिन के मैन्युफैक्चरिंग में कोई कंटामिनेशन हो जाएगा तो ऑब्वियसली जो एंड यूज़र है दैट विल सफ़र। हु आर द एंड यूज़र? वी एज अ कस्टमर। देन कम्स द इक्विपमेंट वैलिडेशन। Equipment validation is established a documented setup that proves any equipment work correctly and leads to accepted and accurate result. The process of equipment validation is based on the principle that the equipment must be designed, constructed or maintained and adopted to perform operation which are to be carried out. तो मतलब अब इक्विपमेंट में क्या है कि जो भी इसमें इक्विपमेंट यूज़ हो रहे हैं, जो भी इसमें सामान यूज़ हो रहा है, जिसमें आपका रॉ मटेरियल यू नो ले करके एक प्रोसेस कैरीड आउट करें, जिसमें आपका ड्रग की मैन्युफैक्चरिंग होती है, उसमें ऑब्वियसली प्रोडक्ट्स इक्विपमेंट्स यूज़ होते हैं, तो वेदर दैट इक्विपमेंट इज़ फ्री फ्रॉम एनी सोर्स ऑफ कंटामिनेशन और नॉट। तो ये सारी चीज़ें काफ़ी ज़्यादा इम्पॉर्टेंट हो जाती हैं जब भी हम लोग बात करते हैं वैलिडेशन की। ठीक है, अब आता है कि इसमें एक क्वेश्चन जनरली अराइज होता है कि जो इक्विपमेंट्स होते हैं ये भी ना डिफरेंट फेजेस पे वर्क करते हैं। राइट, तो इनकी सबसे पहले तो इक्विपमेंट की हम डिज़ाइन चेक करते हैं, सेकेंड इसकी इंस्टॉलेशन जो होती है इंस्टॉलेशन वो चेक करते हैं, सेकेंड हम इसकी ऑपरेशनल यू नो चेकिंग करते हैं इक्विपमेंट की, देन इक्विपमेंट की परफॉर्मेंस चेक करते हैं। ठीक है, परफॉर्मेंस चेक करते हैं, एंड द थर्ड इज़ इसकी इक्विपमेंट में जो प्रोसेस हो रहा है उसको चेक करते हैं। तो दीज आर द थिंग जो हम लोग चेक करते हैं। अब मेनली
जो हमारा ये इक्विपमेंट वैलिडेशन है, ये हमारा क्या है, ये भी हमारा कई चीज़ फेजेस में डिवाइड होता है। ये भी क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंटरव्यू में पूछा जाता है कि ये कौन कौन से प्रोसेस होते हैं, सॉरी फेज होता है जिसमें हमारा इक्विपमेंट वैलिडेशन कैरीड आउट होता है। तो बेसिकली 3 फेजेस होते हैं, ठीक है, 3 फेजेस होते हैं। द वन फेज इज प्री वैलिडेशन फेज, सेकेंड इज प्रोसेस वैलिडेशन फेज, एंड थर्ड इज वैलिडेशन मेंटेनेंस फेज, राइट। 3 चीज़ों पे, 3 फेजेस में इक्विपमेंट वैलिडेशन वर्क्स करता है। कौन कौन से? प्री वैलिडेशन, प्रोसेस वैलिडेशन, एंड द लास्ट इज वैलिडेशन मेंटेनेंस फेज। नाउ कम्स अ प्रोसेस वैलिडेशन एंड अ ड्रग क्वालिटी। अब हम किसी भी ड्रग की में क्या प्रोसेस वैलिडेशन है, उसकी ड्रग की क्वालिटी क्या है, वो कैसे हम चेक करते हैं। नाउ कम्स द इफेक्टिव प्रोसेस वैलिडेशन कॉन्ट्रीब्यूट्स significantly to assuring drug quality. The basic principle of quality assurance is that a drug should be produced that it is fit for its intended use. This principle incorporates the understanding that the following condition exists: quality, safety, and efficiency are designed or built into a product. Very much important. हम किसी भी product की, किसी भी ड्रग की हम क्या चेक करते हैं, उसकी क्वालिटी, उसकी सेफ्टी, और वो कितना ज़्यादा एफिशिएंट है वो चेक करते हैं। क्वालिटी कैन नॉट बी एडिक्वेंटली अश्योर्ड मेयरली इन प्रोसेस एंड फिनिश प्रोडक्ट इंस्पेक्शन और टेस्टिंग। जो हम क्वालिटी है वो हम प्रोसेस के थ्रू या जब उसका फिनिश प्रोडक्ट होता है तब हम उसकी क्वालिटी को चेक करते हैं। हर एक स्टेप पे ऑफ मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस के एक हर एक स्टेप या कह सकते हो प्रोसेस जो होता है वो कंट्रोल्ड होता है। वाई देन द प्रोडक्ट और स्टेप इज कंट्रोल्ड? टू अश्योर कि जो फिनिश्ड प्रोडक्ट है वो मीट कर रहा है ऑल दी क्वालिटी एट्रीब्यूट्स इंक्लूडिंग द स्पेसिफिकेशन, राइट। Now coming to approach to process validation. Now coming to the approach of process validation, मतलब process validation is defined as a collection and evaluation of data from process design state through a commercial production, which establish scientific evidence that a process is capable of consistently delivering quality product. Process validation involves a series of activities taking place over a life cycle of the product and process. तो जो process validation है कि involve करता है वो सारी activities जो कि product को मैन्युफैक्चरिंग के लिए यूज़ होती है। इसमें 3 स्टेजेस होते हैं। द फर्स्ट स्टेज इज प्रोसेस डिज़ाइन, दिस इज़ अगेन वेरी इंपॉर्टेंट प्रोसेस डिज़ाइन। सेकेंड इज प्रोसेस क्वालिफिकेशन, एंड थर्ड इज कंटिन्यूड प्रोसेस वेरिफिकेशन। द कमर्शियल मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस इज डिफाइंड ड्यूरिंग दिस स्टेज बेस्ड ऑन द नॉलेज गेन्ड थ्रू डेवलपमेंट एंड स्केल अप एक्टिविटीज, राइट। तो जो प्रोसेस डिज़ाइन है इसमें क्या होता है कि जो भी हमारा मैन्युफैक्चरिंग जो कमर्शियल मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस है इसमें वो सारी मतलब बेस्ड होता है किस पे बेस्ड होता है, नॉलेज, ठीक है, जो भी डेवलपमेंट में या स्केल अप एक्टिविटीज़ है, ठीक है, उस पे बेस्ड होता है। सेकेंड है प्रोसेस क्वालिफिकेशन, ये किस पे बेस्ड होता है, जो भी प्रोसेस की डिज़ाइन है कैसे इवेल्यूएटेड हो कि वो कैसे जो प्रोसेस है वो कैपेबल हो ऑफ प्रोड्यूसिंग अ कमर्शियल मैन्युफैक्चरिंग। थर्ड है कि जो ऑनगोइंग एश्योरेंस है, ठीक है,
वो कैसे कि जो प्रोसेस है उसको हर एक स्टेट पे हम कैसे कंट्रोल कर सकते हैं. नाउ कम्स व्हाट इज़ द नीड ऑफ वैलिडेशन. क्या नीड है वैलिडेशन की. द फर्स्ट नीड इज़ गवर्नमेंट रेगुलेशन, सेकेंड इज़ एश्योरेंस ऑफ क्वालिटी एंड थर्ड इज़ कॉस्ट रिडक्शन. वैलिडेशन देखो, पहले तो गवर्नमेंट रेगुलेशन मतलब कि क्या क्या गाइडलाइंस है, उनके थ्रू कैसे काम हो रहा है, उसकी क्वालिटी चेक करते हैं कि यस ये पर्टिकुलर मेडिसिन है, ये पर्टिकुलर ड्रग है, दिस इज़ सेफ फॉर ह्यूमन कंजप्शन, उस पर वर्क करता है. एंड थर्ड इज इसकी जो कॉस्ट है उस पर वर्क करता है. नाउ कम्स व्हाई वैलिडेशन इज इम्पॉर्टेंट इन एनी फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्रीज. तो किसी भी फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्रीज के लिए वैलिडेशन कैसे इम्पॉर्टेंट. नाउ लेट्स चेक व्हाई वैलिडेशन इज इम्पॉर्टेंट इन एनी फार्मास्यूटिकल फॉर एनी सिस्टम और प्रोसेस. सो द फर्स्ट इम्पॉर्टेंट इज रेगुलेटरी requirement to second is to confirm the process design as capable of producible commercial manufacturing and to make the process better understood, to identify risk / worst case assessment. Fourth is to provide an ongoing assurance that the process remain in the state of control during the routine production through quality procedures and continuous improvement. Fifth is quantitatively, that is, quantity of something rather than its quality determines the variability of a process and its control. Sixth is the variability within and between batches can be evaluated. And seventh and the last one says safeguard and process against the sources of variation which may not have been identified during the original process development. So why validation is important? देखो अगर हम सिर्फ एक नॉर्मल बात करें कि अगर आपको इंटरव्यू में क्वेश्चन आता है कि एक्सप्लेन व्हाई वैलिडेशन इज़ इम्पॉर्टेंट, तो आपको सिर्फ दो तीन चीज़ों को ध्यान रखना है. द फर्स्ट पॉइंट जो बहुत इम्पॉर्टेंट है वो ये है कि हम रिस्क को आइडेंटिफाई करते हैं, हम सेकेंड क्वालिटी चेक करते हैं, हम उसकी क्वान्टिटी को चेक करते हैं. ठीक है, वॉट इज़ क्वान्टिटिवली. क्वान्टिटिवली एक मतलब कि किसी भी प्रोडक्ट की क्वांटिटी को चेक करना रेदर देन उसकी क्वालिटी को चेक करना. राइट, तो हम लोग कई सारी चीज़ें करते हैं चेक. सेकेंड, हम उसकी डिज़ाइन को चेक करते हैं, उसकी डिज़ाइन कितनी केपेबल है कि वो कितना रिप्रोड्यूस कर सकता है किसी भी कमर्शियल मैन्युफैक्चरिंग को, वो हम चेक करते हैं. तो सिंपल आंसर आपको देना है, द फर्स्ट वन इज़ अगर एक वर्ड का है तो वी जनरली से वी चेक और वी कैन से वी आइडेंटिफाई द रिस्क और वर्स्ट केस असेसमेंट. सो दिस इज़ द इम्पॉर्टेंट ऑफ वाई वैलिडेशन इज़ इम्पॉर्टेंट. So student, this is all about validation. Hope you have understood. तो ये जितनी भी हम topics cover करेंगे pharma industry के interview based training के, तो you have to go through these topic. And please don't forget to subscribe ITLS Academy on Instagram, Facebook. Thank you for watching. Thanks. Please do like and share and subscribe. Thank you.